नमस्कार दोस्तों, राजश्री इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेके आए हैं पोर्टेबल ब्लूटूथ एम्पलीफायर, जो आप अपने पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर के लिए यूज कर सकते हैं। इसका आउटपुट 10+10 वाट है और इसमें आप लिथियम आयन की सिंगल बैटरी या डबल बैटरी यूज कर सकते हैं। मैंने अभी साउंड टेस्ट के लिए सिंगल बैटरी यूज कर रहा हूँ। स्पीकर आप इसमें 2 इंच से लेके और 3.5 इंच तक के स्पीकर इसमें 10-10 वाट के लगा सकते हैं। और इसकी सबसे खास बात है कि इसमें आपको सारे पोर्ट मिल जाएंगे जो नॉर्मल ब्लूटूथ मॉड्यूल में मिलते हैं। ऑक्स मिल जाएगा, यूएसबी मिल जाएगा, चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा। इसमें हम आपको बता देते हैं क्या क्या मिलेगा आपको। इसमें आपको ऑन ऑफ का स्विच मिल जाएगा, मोड मिल जाएगा, प्रीवियस और नेक्स्ट का स्विच मिलेगा और बीच में प्ले और पुश का स्विच मिल जाएगा। आइए देखते हैं इसका साउंड टेस्ट। यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करते ही इसकी जो पावर की लाइट है वो जल जाएगी। हमने इसमें 2 स्पीकर कनेक्ट कर रखा है। यहाँ पे ये आपको 2 स्पीकर कनेक्ट कर रखा है। आइए एक NCS सॉन्ग प्ले करके देखते हैं इसका आउटपुट कैसा है। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए राजश्री इलेक्ट्रॉनिक की वेबसाइट rajshri.in पे विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका बाय लिंक दे दूँगा। थैंक यू।